देख रहे हैं बोलबाला न्यूज़ 13। मैं हूं हर्ष रॉय और आज आए हैं पलकड़ी, एक ऐसे गांव जहां पे ना रोड है, जहां पे ना लाइट है, जहां पे ना कोई भी सुविधाएं हैं। हम ऐसे गांव में आज पहुंच चुके हैं लोगों के बीच जो अपनी जीवन यापन बहुत कठिनाई भरी कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, थोड़ा कहेंगे कि चारों तरफ दिखाइए। आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं, आप देख सकते हैं कि एक ऐसा गांव है जहां पे कोई रोड नहीं है। ठीक है, ये रोड जोड़ती है हुमरा मेन रोड से, ये इधर जाती है बौरा शरीफ। ये बौरा शरीफ ये प्रतापपुर प्रखंड पंचायत बौरा शरीफ के अंतर्गत पलकड़ी गांव आता है, जहां पे कोई सुविधाएं नहीं है। यहाँ की ग्रामीण, यहाँ की जनता बहुत कठिनाई भरी जिंदगी जी रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें उनके ज़िंदगी में आती है, परेशानियों का सामना कर रहे हैं। ये अगर यहाँ पे बारिश के मौसम में लाइट नदी में पानी आ जाए, आगे एक नदी है छोटा सा, हल्का भी बारिश होता है तो पानी आ जाता है। पानी इतना जाती है कि आवागमन रुक जाता है, ग्रामीण आ नहीं पाते। अगर ग्रामीण कहीं बाहर गए हैं राशन लाने के लिए, किसी भी काम से अगर बाहर गए हैं तो अपने गांव में वो आ नहीं सकते। आप देख सकते हैं कि ये नदी है, थोड़ा नदी तरफ कैमरा करो। आप देख सकते हो वहाँ पुल दिखाई दे रहा है, पुल और नदी है। ये चारों तरफ नदी है, पुल है, और इधर देख सकते हैं कि जंगल है। जंगल के बीच आप देख सकते हैं कि जंगल है, जंगल के बीच ये गांव आता है पलकड़ी। और हम आगे धीरे धीरे आपको बढ़ते हुए दिखाएंगे, आगे आते जाओ कि ये पलकड़ी गांव है। यहाँ पे ग्रामीण बहुत कठिनाई भरी जिंदगी गुजार रहे हैं, जिंदगी जी रहे हैं। यहाँ पे किसी भी चीज़ों की सुविधा नहीं है, ना रोड है, ना लाइट है, ना ही यहाँ पे कोई सरकारी योजना पहुँच पाती है। मतलब इससे वो लोग अवगत नहीं है, कोई भी सरकारी योजनाओं से अवगत नहीं है। किसी तरह झोपड़ी बनाकर, किसी तरह खपड़ा का मिट्टी का घर बनाकर, एक रूम बनाकर अपना जीवन यापन कर रहे हैं यहाँ के ग्रामीण। ये पलकड़ी अति उग्रवाद प्रभावित क्षेत्र, जंगल में एक गांव आता है। यहाँ के लोग बहुत कठिनाई भरी जिंदगी गुजार रहे हैं। अगर यहाँ पे किसी भी महिला बीमार पड़ जाए या प्रेग्नेंट महिला को हॉस्पिटल ले जाना पड़े तो कोई सुविधा नहीं है। इस बीच, इस दरमियान कुछ भी उनके साथ हादसा हो सकता है। ये पलकड़ी गांव, हम इन लोगों ने, ग्रामीण ने आवाज भी उठाया तो इनका कोई आवाज सुना नहीं। आप देख सकते हैं कि मुख्य पथ, मेन रोड, जो हाईवे रोड गया हुआ है, मेन रोड में जाकर ये रोड मिलाती है, आगे चला जाता है बौरा शरीफ में। आप देख सकते हैं कि ये मिट्टी का रोड है, ऐसे ही रोड नहीं, इसको रोड कहेंगे, यहाँ मिट्टी मोरम का भी रोड नहीं बना है। ये है पलकड़ी गांव। और आज हम ऐसे ही गांव में पहुंचे हैं कि जहां पे किसान किसी तरह अपनी जिंदगी का खेती कर गाय भैंस बकरी रखकर अपना जिंदगी जी रहे हैं। किसी बहुत बुरी हालात में ये अपना जिंदगी जीवन यापन कर रहे हैं। मुझे झारखंड सरकार से, माननीय मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन जी से की रिक्वेस्ट है कि सर, ऐसे एक, आज हम पलकड़ी गांव में पहुंचे हैं, ऐसे एक ही गांव ये नहीं है। झारखंड में ऐसे ना जाने कितने गांव हैं जहां पर कोई भी सुविधाएं नहीं। तो सर, एक नज़र इन गांवों पे फेरा जाए, एक नज़र। ये झारखंड के ऐसे बहुत सारे गांव हैं जहां पे ना रोड है, जहां पे ना लाइट है, कोई व्यवस्था नहीं है, नहीं जहाँ पे ना चापाकल है, कोई व्यवस्था नहीं है। यहाँ के ग्रामीण बहुत कठिनाई भरी जिंदगी जी रहे हैं। तो हम माननीय श्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी से रिक्वेस्ट करेंगे कि पता नहीं, कुछ नहीं। अच्छा, आप बताइए आप अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कैसे रहे? इसी तरह प्राइवेट स्कूल, मतलब नदी लिखाते हैं नाम, तो नदी आ जाता है जा नहीं पाता है, थोड़ा भी आ जाता है तो नहीं जा पाता है। जब तक मौसम साफ रहता तो जाता आता। अब सर, एक चीज़ कहना चाहेंगे कि बच्चों को देश का है, बरसात में बिल्कुल तो आना जाना बंद हो जाता है जी, बिल्कुल
रास्ता ही नहीं है आने जाने का, जी समझे, पैदल हो या मोटरसाइकिल से हो। जी हम लोग को आने में बहुत, अगर रास्ता भी है तो बहुत दूर से गुजरने पड़ता है बाजार जाने के लिए, जी समझ गए। हम लोग चाहते हैं कि ये रास्ता अगर बन जाए जी। तो बहुत अच्छा होता है, समझे? बारिश के मौसम में तो सर बहुत, अगर बीच में मान लीजिए चले आए, बारिश हो गया आगे तो नदी बहुत भी तकलीफ- है, ढोड़ी भी है, दो पड़ता है हम लोग, समझे। जी। एक दो जगह भाव भी पड़ना जरूरी है, जी। समझे, छोटा जी। भूल मतलब जी। एक दो पाएगा, जी ये जरूरी है। जी। अब करें तो आप ही लोग कर सकते हैं, अब कौन कर सकते हैं। मीडिया सर, मेरा काम है आवाज़ मीडिया। उठाना, जी जी ठीक है, हम तो आवाज़ उठा रहे हैं, हाँ। लेकिन सुनने को सरकार तैयार हो। ऐसे ऐसे गांव सर, झारखंड में एक ही गांव ही नहीं है, हजारों ऐसे ऐसे गांव हैं जहां पर कोई सुविधाएं नहीं है। जी जी, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, समझे। हम आप देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं, हम तो देख ही रहे हैं, जी। बिल्कुल चल भी रहे हैं, देख भी रहे जी। हैं। आप खुद सामने आए हुए हैं, आप देख खुद से देखिए, जी समझे, जी और आगे को बात बढ़ाइए, समझे, कीजिए, कहिए। जी। अभी रुकी हैं, इनसे पूछते हैं। यहाँ पे एक और हैं जो रोड पे, आप कहाँ से आ रहे हैं सर? बरवाड़ी से। इस रोड में हमेशा आपको आना जाना है? कितना सर मुश्किल भरी परेशानियों का सामना करते हैं जब बारिश हो जाए? बहुत मुश्किल है ना सर। आप कहाँ जा रहे हैं सर? अब डुमरिया। अब मान लीजिए बारिश हो जाए, अब बीच में आ रहे हैं, ठीक है, बारिश हो जाए, बहुत भयानक बारिश हो जाए, नदी उदी आ जाए, तो कहाँ आप लोग रुकते हैं सर? रिस्क भरा काम नहीं है सर, नदी में तेज़ धारा हो, पानी हो, अगर कुछ हो गया आपको तो सर घूम के जाना पड़ता है, परेशानी है, बहुत परेशानी है, बहुत परेशानी है ना? रोड बनना चाहिए, तो सरकार से क्या कहेंगे? भी बनना चाहिए। रोड बनना चाहिए, नदी में पुल बनना चाहिए ना सर। पुल बनना बहुत तकलीफ होता है। ऐसा होती है। आप सुन सकते हैं कि जितने भी रोड से यात्रीगण हैं उनका कहना आप सुन सकते हैं। ये हमेशा आते जा रही योजनाएं आता है, आप लोगों तक पहुंचता है? नहीं, हम लोग तक नहीं पहुंचता। नहीं पहुंचता है ना। सुनिए सर, ग्रामीण का पहुंच भी नहीं करता है, बार बार बोल रहे हैं कि नहीं, कुछ नहीं यहाँ पहुंचता है, सब उधर लुटाप छिना जाता है। टूटा छीना जाता है, हाँ हाँ, बिचौलिया मजा मार जाता